क्या तुमने कभी सोचा हमें हिचकी क्यों आती है? हमें बचपन से बताया गया कि कोई हमें याद करता है तब हिचकी आती है। वेल ऐसा नहीं है, मैं बताता हूँ कैसा है। देखो, हमारे लंग्स के नीचे और पेट के ऊपर एक डायफ्राम नाम की मसल होती है और ये डायफ्राम ऊपर नीचे होता रहता है जब हम सांस लेते हैं, ताकि लंग्स को जगह मिल सके हवा बनने के लिए। जब हम जल्दी जल्दी खाना खाते हैं या फिर बहुत ज्यादा ही खाना खा लेते हैं तब हमारा पेट फूल जाता है, इसीलिए डायफ्राम को ऊपर नीचे होने का जगह ही नहीं मिलता। इसीलिए डायफ्राम अजीब तरीके से हिलने लगता है और हमारा लंग्स भी अजीब तरीके से हवा भरता है। इसीलिए गले का सांस वाला मसल अच्छे से काम नहीं करता, फिर हमें हिचकी आ जाती है।